असलकम दोस्तों आज मैं आपको 130 थर्टी प्रिंटर की पावर सप्लाई रिपेयर करने का तरीका बताऊंगा। ये हमारे पास एम वन थर्टी लेज़र प्रिंटर है यह इसका साइड कवर है और देखें आप मुख्तल बोर्ड इसके साथ अटैच हैं ये देखें यह इसका पावर सेक्शन है जो कि इसके अंदर है ये देखें ये हम स्टेप बाय स्टेप इसके जो बोर्ड्स हैं वो उतार लेंगे ताकि हम पावर सप्लाई वाले सेक्शन पर जाएं। ये पहला बोर्ड उतार लिया अब दूसरा उतार लिया है ये देखें ये दोनों बोर्ड उतर गए हैं और नीचे से हमें जो इसका सप्लाई सेक्शन है वो नजर आ रहा है ये इसका सप्लाई सेक्शन है ये देखें ये इसका जो फ्यूज़ है वो मुझे लग रहा है कि जैसे बर्न हो गया है और अपनी प्लेस पर भी नहीं है ये देखें ये इसका फ्यूज है अब हम इस बोर्ड को खोलेंगे और इस फ्यूज को चेक करेंगे फ्यूज़ हमने देखे हैं तो फ्यूज ये इसका ख़राब है उसकी जगह पे हमने नया फ्यूज जो है वो डाल लिया है ये देखें ये पावर बोर्ड है इसका इसमें हमने नया फ्यूज लगा दिया है और अब हम इसको चेक भी कर लेंगे ये मीटर के जरिए हमने चेक किया है ये इसकी आउटपुट पूरी है अब हम इसको इस बोर्ड को स्टेप बाय स्टेप फिट कर देंगे अब हम इसका टेस्ट पेज लेके देखें। ये, ये देखें ये प्रिंटर ऑन हो गया है और अब हम इसका टेस्ट प्रिंट लेंगे ये देखें ये इसका टेस्ट प्रिंट आ गया है ये देखें हमने कितने आसानी से इसका पावर सेक्शन है वो रिपेयर कर लिया अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें शुक्रिया